सो अज श्री कुलदीप माणक साहब के भतीजा जगदेव खान जी और प्रगट खान जी के ब्रदर उन्होंने अज एक ट्रैक रिलीज होया उन्होंने गलबात करते हैं जो भी उस ट्रैक के किदा किदा भी उन्होंने की गाया किदा उस विच उन्होंने किस तरह उन्होंने परिवार के मदर नाल ने उन्होंने गल करा अज उस अपा सत श्री अकाल जगदेव खान जी सब तो पहला तो मैं साढ़े वीर गुरदास कैड़ा जी का बहुत धन्यवाद करदा जिहड़े मेरे घरे आए उन्हां दा भी अपना ही घर है साढ़े नाल बहुत चिर काम किया उन्होंने मैं उन्होंने धन्यवाद करदा। दूजा नंबर यह है भी मैं अपनी मां जी तो जिन्हें मैनूं जन्म दिता है मैं बहुत हैप्पी हाँ भी वह मेरे नाल अज मेरे फादर साहब रफीक खान जी वह मेरे नाल तो है पर दुनिया तो चले गए पर मेरे नाल हमेशा रहणगे। ते माणक साहब जी मेरे चाचा जी कुलदीप माणक साहब वह भी मेरे नाल ही है बट वह दुनिया तो चले गए मेरे नाल ही रहणगे। ते मेरे सरबजीत माणक मासी जी वह साढ़े नाल हमेशा जिदा मेरी मां सरजीत खान ते बाकी मेरा ब्रदर प्रगट खान रबी रूह मेरे लिए रब है मेरे लिए मैं उहदा बहुत धन्यवाद करदा। बाकी सब तो वड्डा धन्यवाद तो मां का हुंदा है जिहड़ी बच्चों नूं सांभदी है बच्चों नूं जन्म दिंदी है उन्हां नूं पालदी है पोसदी है। मैं अपनी मां का जिंदगी च कदे देण नहीं दे सकदा जिन्हें मैनूं इत्थों तक पहुंचाया मैं अपनी मां की बदौलत ते अपने भरा की बदौलत जिन्नी कि मैं जिन्ने कु जोगा हैगा मैं अपनी मां की बदौलत पहुंचा। अच्छा जगदेव खान जी जो ट्रैक अज रिलीज होया ये ट्रैक किस कंपनी ने रिलीज किया जी की टाइटल है दा एमएजी स्टूडियो इंडिया हांजी टाइटल लिसन बेबी ठीक है जी। इस विच तुहाडे नाल साथ किन्हां ने दिता जी मेरे नाल साथ आंसर शर्मा जी। अच्छा जी एदा जिहड़ा के म्यूजिक दिता किन्हां ने म्यूजिक बाई एचके जी। अच्छा जी एदा वीडियो कीती किन्हां ने कीती जी साहिल पटियालवी जी ठीक है जी। ए ट्रैक तुसी अज रिलीज कीता जी इहनू हांजी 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 अज कीता। अच्छा एदे बारे तुसी जाने कि तकरीबन किस तरह दा मैटर है जिहड़ा इस विच गीत दित्ती अपने पूरे परिवार विच बह के सुन सकदे आ इहनू ठीक है जिदा पति पत्नी दी नोक झोक है बदल गया जा रहा तू पहला मर गया नहीं रहा ब्याह पिछे क्यों दस दे तेरा सिस्ट मिल गया सारा ਉਹ ਜਿਦਾਂ ਮੀਆਂ ਬੀਬੀ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਵੀ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਫਿਲਮਾਂ ਦਿਖਾਉਂਦਾ ਸੀ ਮੌਲਾਂ ਵਿੱਚ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਵਿਆਹ ਹੋ ਗਿਆ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਛਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਬਟ ਇਹ ਆ ਵੀ ਉਹ ਰਿਸਪੋਂਸੀਬਿਲਟੀ ਵੱਧ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਇਹ ਨਹੀਂ ਵੀ ਉਹ ਪੁੱਛਦਾ ਨਹੀਂ ਜਾਂ ਉਹਦੀ ਕੇਅਰ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਪਰ ਉਹ ਰਿਸਪੋਂਸੀਬਿਲਟੀ ਵੱਧ ਜਾਂਦੀ ਕਿਉਂਕਿ ਖਰਚੇ ਵੱਧ ਜਾਂਦੇ ਆ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਾ ਫਰਕ ਪੈ ਜਾਂਦਾ ਉਹ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਹੁਣ ਮਾਤਾ ਜੀ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਮਾਤਾ ਜੀ ਪੈਰੀ ਪੈਣੇ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਜਗਦੇਵ ਖਾਨ ਜੀ ਦਾ ਟਰੈਕ ਰਿਲੀਜ ਹੋ ਰਿਹਾ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਟਾਈਮ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਇਹ ਟਰੈਕ ਆਪਣੇ ਮਾਰਕੀਟ 'ਚ ਕੱਢ ਵੀ ਰਹੇ ਨੇ ਵਧੀਆ ਰਿਲੀਜ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਇਸ ਟਾਈਮ ਬਹੁਤ ਬੁਲੰਦੀਆਂ ਦੇ ਸ਼ੋਰ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿੱਦਾਂ ਲੱਗਦਾ ਆਪਣੇ ਵਿੱਚ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਚੰਗਾ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤ ਦੀ ਤਰੱਕੀ ਹੋਈ ਹੈ ਜਗਦੇਵ ਖਾਨ ਜਿਵੇਂ ਤਕਰੀਬਨ ਤੁਹਾਡੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਗਾਇਕੀ ਦਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗੜ ਹੈ ਉਸ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਸਮੁੰਦਰੀ ਹੈ ਉਸ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੇ ਕੁਲਦੀਪ ਮਾਣਕ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਤੁਹਾਡਾ ਪਰਿਵਾਰ ਆਪਣਾ ਹੈ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਪ੍ਰਗਟ ਖਾਨ ਜੀ ਨੇ ਵੀ ਗਾਇਆ ਯੁੱਧਵੀਰ ਮਾਣਕ ਨੇ ਵੀ ਗਾਇਆ ਉੱਥੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੇ ਤਕਰੀਬਨ ਅੱਜ ਜਗਦੇਵ ਖਾਨ ਜੀ ਮਾਰਕੀਟ 'ਚ ਆਏ ਨੇ ਉੱਧਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿੱਦਾਂ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਅੱਜ ਬਹੁਤ ਚੰਗੇ ਤਰੱਕੀ ਦੋਨਾਂ ਭਰਾਵਾਂ ਹਾਂਜੀ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਜੀ ਸਰ ਬਸ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਜਗਦੇਵ ਖਾਨ ਜੀ ਦੀ ਗਾਇਕੀ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਲੱਗੀ ਹੈ ਸਭ ਤੋਂ ਵਧੀਆ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਸਾਫ਼ ਸੁਥਰੀ ਗਾਇਕੀ ਗਾਉਂਦੇ ਨੇ ਅੱਜ ਕੱਲ ਇਹ ਪੂਰਾ ਐਨ ਉੱਪਰ ਤੱਕ ਛੂਏ ਹੋਏ ਬੰਦੇ ਨੇ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਮੈਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਲੱਗੀ ਗਾਇਕੀ ਹਾਂਜੀ ਤੁਸੀਂ ਸਰ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂਜੀ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਜੀ ਮੇਰੇ ਬ੍ਰਦਰ ਦਾ ਗੀਤ ਆਇਆ ਜੋ ਲੇਸਨ ਬੀਬੀ ਤੇ ਸਾਡੇ ਵੀਡੀਓ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਸਹਿਲ ਜੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਇਹ ਕੀਤਾ ਤੇ ਐਚ ਕੇ ਜੀ ਸਾਡੇ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਮਤਲਬ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਇੱਕ ਤਾਂ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦੀ ਹਾਂ ਤੇ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋ ਜੀ ਕਮੈਂਟ ਕਰੋ ਮੇਰੇ ਭਰਾ ਦਾ ਗੀਤ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਚੱਲੇ ਤੇ ਜਿਵੇਂ ਅੱਗੇ ਗੀਤ ਚੱਲਦੇ ਰਹੇ ਉਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਪਸੰਦ ਕਰੋਗੇ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦੀ ਹਾਂ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਸਰ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਜਗਦੇਵ ਖਾਨ ਜੀ ਦਾ ਗਾਣਾ ਸ਼ੇਅਰ ਕਮੈਂਟ ਲਾਇਕ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਿਓ ਜੀ ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ ਆ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਮਹਾਰਾਜ ਤਰੱਕੀ ਬਖਸ਼ੇ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਾਂਜੀ ਸਰ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਮੈਂ ਜੀ ਵੱਡੇ ਭਾਈ ਆ ਮੇਰੇ ਗੁਰਦੇਵ ਖਾਨ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਗਾਣਾ ਆਇਆ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਮੈਂ ਕਰ ਚੁੱਕਿਆ ਸੌਂਗ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਗਾਣਾ ਪੂਰਾ ਐਨ ਵਧੀਆ ਪਰਿਵਾਰ ਫੈਮਿਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠ ਕੇ ਦੇਖਣ ਵਾਲਾ ਵਾ ਸੁਣਨ ਵਾਲਾ ਵਾ ਇਹਨੂੰ ਬਹੁਤ ਤੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਿਆਰ ਮਿਲੇ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਸਾਰੇ ਭੈਣ ਭਰਾ ਦੱਬ ਕੇ ਸ਼ੇਅਰ ਤੇ ਲਾਇਕ ਕਰਿਓ
बहुत जिन्ने भी गाने गां भी आ रहे भाजी दे ते उदा भी सारे फैमिली रहन उदा पूरे वधिया जी सारे। मैं एक गल जरूर कहनी चाहूंगा गुरदास कैड़ा जी मानक साहब जी मेरे चाचा जी एक गल कहते होंगे सी तो अपना करो कुछ जी कुछ करना अपना करो मैं तो जो कुछ कर गया कर गया बाकी अटल सच्चाई है ट्रू है जो मानक साहब कर गए असि नहीं कर सकते जो उन्होंने करता ना वो असि नहीं कर सकते असि उन्होंने पूर्णिया से चलन की कोशिश कर सकते हैं भी असि कोशिश कर सकते हैं भी जिन्ना सानू उन्होंने समझाया भी कोई गलत गीत नहीं गाउणा ऐदां दे गीत गाउणे जिहड़े साडा परिवार साडी फैमिली साडियां धीआं साडियां भैणां साडी वाइफ ते साडी ओह भी साडी सारी फैमिली सुन सके ते देख सके भी ऐदां दे गीत गायो मेरी कोशिश यही है। बट जे लोग चंगे गीत सुणगे मैं बहुत चंगे गाऊंगा मैं गाए भी है खालसे दी रहणी सदा चढ़दी कला मेरा बाजां वाला सच फरमा गया एक मैं गीत गाया सी ओ मां नहीं हो सकती बिलक दे बच्चियां नूं छड्ड जावे बट जे लोग चंगीआं चीजां नहीं सुणगे तां समें दे नाल मैनूं भी चेंज होना पैणा ते थोड़ा जिहा मैनूं भी अज कल दे माहौल विच आउणा पैणा। जे लोग मैनूं एक्सैप्ट करदे आ भी बाजां वाला सच फरमा गया तां मैं उदां दे गीत गाऊंगा मैं भेटां भी गाईआं मां मां दीआं ते बाकी मैं धार्मिक गीत भी मावां भैणां वाले भी गाए आ जे तां ओह गीत पसंद करनगे सुरोते भी हां भी ठीक है जो नहीं पसंद करनगे तां फिर मैनूं भी अज दी गायकी दे मुताबिक चेंज होना पैणा ते और मैं चेंज होऊंगा जो बदलना पैणा समें दे नाल बदलना चाहीदा भी है जिदां पहलां 10 रुपए किलो खंड हुंदी सी हुण 50 रुपए है हर पेट्रोल पहलां 10 रुपए लीटर मैं खुद पवाया होया है हुण 110 रुपए है सो समें दे नाल चेंज होना पैंदा। बाकी सब तो वड्डी गल इह है मेरे कोल मेरी मां है मैं भागा वाला सारिआं दीआं मावां तंदरुस्त रहण खुशियां मानण हर इक दी मां का नूं कदे कोई दुख ना मिले किसे दी मां नूं भी सारिआं दीआं मावां तंदरुस्त रहण ते जिन्ना चिर बच्चे जिउंदे उन्ना चिर उन्हां दा मावां दा आशीर्वाद उन्हां दे नाल रहे। बाकी जिहड़े अपने अंदोलन चल रहे किसानां दा मैं उन्हां बारे जरूर बोलना चाहूंगा कैड़ा जी ओ कल्या उन्हां दा नहीं हैगा ये अपने सारे लोकां दा जे आपां सोचिए ना कल्ले किसानां दा अंदोलन है उन्हां कल्या दा नहीं हैगा ये आपां नूं भी भुगतना पैणा जे आपां उन्हां दा ना साथ दित्ता ये आपां नूं भी भुगतना पैणा जिहड़ा आपां खीरा हुण 20 रुपए किलो लैंदे आपां नूं 300 रुपए दा इक खीरा मिलणा जे आपां अपने किसानां दे नाल ना खड़े तां ਇਹ ਕੋਈ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ ਵੀ ਕੱਲੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦਾ ਅੰਦੋਲਨ ਹੈ ਆਪਣੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਅੰਦੋਲਨ ਹੈ ਇਹ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਵੱਧ ਚੜ ਕੇ ਹਿੱਸਾ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਬਾਕੀ ਮੈਂ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਰੱਬ ਵਰਗੇ ਸਰੋਤੇ ਆ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਮੈਂ ਥੈਂਕ ਯੂ ਕਰਦਾ ਵੀ ਜਿੰਨਾ ਕੁ ਮੈਨੂੰ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਆ ਮੈਂ ਉਮੀਦ ਕਰਦਾ ਵੀ ਇਸ ਤੋਂ ਵੱਧ ਹੋਰ ਕਰੋ ਜੇ ਕੋਈ ਮੇਥੋਂ ਮਿਸਟੇਕ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕੋਈ ਮੇਥੋਂ ਗਲਤੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸੋ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੂੰਗਾ ਵੀ ਉਹਨੂੰ ਠੀਕ ਕਰਾਂ। ਜਗਦੇਵ ਖਾਨ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਦੱਸਿਆ ਵੀ ਮੈਂ ਆਪਣੇ चाचा जी अपने परिवार वांगू वधिया गीत गाऊंगा भी परिवारक दे तौर ते गाऊंगा भी उदां दे गीत मैं गा के ही लोकां दी सेवा करूंगा भी जिदां कि तुसीं इह गल कही है उस दे नाल नाल इक इह वी गल नाल लगदी है भी मानक साहब ने जिदां कि तकरीबन लोकां दी सेवा दे तकरीबन फ्री दे तौर ते भी घट पैसे नूं भी कीती है भी तुसीं भी जे तुहानूं इदां दा मौका मिले तुसीं जे ज्यादा पैसा लओगे जां ते उन्नी क सेवा नहीं करोगे। देखो जी कैड़ा साहब गल सुनो पहला नंबर तां मेरे कोल मेरे गीतकार भरा आउंदे आ कि तों मैं पैसा नहीं लैंदा मैं फ्री गीत रिकॉर्ड करदा उन्हां दा मेरे गीतकार भरा मेरे कोल आउंदे आ जे कोई मैनूं इह कहूगा वी साडे प्रोग्राम लाउणा है तूं वी असीं तैनूं पैसे नहीं दे सकदे मैं बिल्कुल फ्री ला के आऊंगा मेरे चों हिंकड़ी नहीं हैगी ना मैं रखणी आ क्योंकि स्रोते रब दा रूप हुंदे आ उन्हां तों बिना कलाकार बेकार है स्रोतियां बिना असीं कख नहीं स्रोते रब दा रूप आ कला पैसा जरूरी नहीं सोतों का प्यार जरूरी है सब तो ज्यादा जिथे भी मेनू कोई बुलाऊगा भी असि तेन पैसे नहीं दे सकते मैं जाऊंगा।